अगर आपको भी चाय पीना पसंद है तो ये वीडियो आपके लिए है। क्या आप जानते हैं आप बड़ी से बड़ी बीमारी भगा सकते हैं, वो भी चाय पीकर। आपको अदरक की चाय पीनी चाहिए जब आपको उल्टी जैसा फ़ील हो। आपको पुदीने की चाय पीनी चाहिए ताकि आप अपने फ़ैट का डाइजेशन कर सकें। अगर आपको भी हेडेक होता है तो इसके लिए आप दालचीनी की चाय पी सकते हैं। आपको तुलसी की चाय का सेवन करना चाहिए अगर आपको सर्दी खांसी है। और लेमन टी गले की खराश के लिए एक अच्छी चाय साबित होगी। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आएगी। फॉर मोर प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।